तुमने गौर किया तुम्हारा एक बच्चा काला है। हाँ तो आगे साले तुम हमको भड़काने बहुत बड़े कमीने हो तुम। चले जाओ वरना एक तमाचे में 7 किलो मिट्टी चाट जाओगे। फालतू बात बहुत करते हो। 3 मेरी बीवी पे गए हैं, 2 मेरे पे गए हैं, ये काला किस पे गया है पता करना पड़ेगा। हम ये पूछ रहे थे ये काला बच्चा किस पे गया है। अच्छा तो आप मेरे पे शक कर रहे हैं। अगर आपने दोबारा ऐसी बात करी तो तमाचा खा जाएंगे। ये बताओ यार डॉक्टर कि मेरा एक बच्चा काला हो गया जबकि मैं और मेरी बीवी गोरे हैं। अरे कोई बात नहीं, तुम जानवरों में वो जेनेटिक होता है। साले लॉकडाउन में ऑनलाइन पढ़े हुए डॉक्टर हमको जानवर बोलोगे? ये लो तमाचा खाओ। मैंने पता किया है उसके बहुत दूर के दादा काले थे, वो उस पे चला गया है। अच्छा तो वो कैसे काले थे? फ्लश के बाद बची हुई टट्टी हो तुम साले, क्योंकि उसके पापा मिस्त्री थे और वो धूप में काले हो गए थे। ये लो तमाचा खाओ। दोबारा ऐसी बात ना करना मेरे बच्चों के बारे में।